चैनल। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ जून मंथ के ग्लैमिगो बॉक्स का रिव्यू करूंगी। तो कुछ इस तरह का है जून मंथ का ग्लैमिगो बॉक्स। बहुत ही ब्यूटीफुल पैकेजिंग है इसकी इस बार की। तो अगर आपको नहीं पता है कि ग्लैमिगो बॉक्स क्या है, तो ये मंथली सब्सक्रिप्शन बॉक्स है और ये आपको सिर्फ 399 रुपीज में मिल जाएगा, जिसमें कि प्रोडक्ट्स होते हैं 2300 तक के। यस, बिल्कुल आपने सही सुना, 2300 तक के प्रोडक्ट्स होते हैं और बहुत ही अच्छी ब्रांड्स के प्रोडक्ट्स होते हैं इसमें। लेकिन अगर आप इसे 3 मंथ का इसमें सब्सक्रिप्शन लेते हैं या 6 मंथ का लेते हैं तो इसका प्राइस और भी ज्यादा कम हो जाएगा आपके लिए। तो कुछ इस तरह का लीफ प्रिंट है इस बॉक्स पर और आप इसे रीयूज भी कर सकते हैं। जैसे कि आप देख ही सकते हैं, यहाँ से ये मैग्नेटिक है, तो आप इसमें अपना कुछ भी स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए अब इसे ओपन करके देखते हैं कि इस बॉक्स में मुझे क्या क्या रिसीव हुआ है। तो इसमें मुझे ये कार्ड रिसीव हुआ है और इस पर मेंशन है सेफोरा वॉटरे 1 मंथ रेडियंस चैलेंज। तो जैसे कि इसमें ये वॉटरे का प्रोडक्ट है, तो आप ये 1 मंथ का जो रेडियंस चैलेंज है वो आप ले सकते हैं। आपको इसे 1 मंथ तक यूज करना है और अपनी पहले की पिक और बाद की पिक आपको पोस्ट करनी है और टैग भी करना है। और बाकी के जो प्रोडक्ट्स हैं वो सारे इस पर दिए हुए हैं। जैसे कि जो हमारा फर्स्ट प्रोडक्ट है वो है वॉटरे का रेडियंस फेस सिरम, जो कि है ये, और इसका प्राइस है 1670 रुपीज। और ये कुछ इस तरह की पैकेजिंग में आता है। तो आप देख सकते हैं ये इस तरह का है। फ्रेग्रेंस भी बहुत माइल्ड सी है इसकी। तो बहुत ही इजीली ब्लेंड हो जाता है ये स्किन में। और तो आपको इसे 1 मंथ तक यूज करना है अगर आप अपनी स्किन में डिफरेंस देखना चाहते हैं तो उसी के साथ मुझे सेकंड प्रोडक्ट इसमें मिला है, एक आई शेडो, जो कि है CAL की। और इसमें ऑप्शन भी दिया हुआ है, आप चूज कर सकते थे। काजल भी था एक ऑप्शन और एक आई शेडो। तो मेरी आई शेडो है ये। तो आप देख सकते हैं बहुत ही ज्यादा पिगमेंटेड है, बहुत ही अच्छा कलर दिया है इसने। तो इस आई शेडो का प्राइस है 250 रुपीज। उसी के साथ जो मुझे थर्ड प्रोडक्ट रिसीव हुआ है वो है ऑर्गेनिक हार्वेस्ट का सनब्लॉक SPF 60, जिसका की प्राइस है 335 रुपीज, जो कि कुछ इस तरह की पैकेजिंग में आता है। और ये SPF 60 के साथ है और इस पर मेंशन है PA+++ UVA एंड UVB। और ये मैट फिनिश देता है, वाटर रेजिस्टेंट है और ब्लू लाइट टेक्नोलॉजी इस पर मेंशन है। जैसे कि जो हमारे को लैपटॉप से या टीवी से जो जिस तरह की रेज निकलती है, तो ये उससे भी हमारी स्किन को बचाता है, प्रोटेक्ट करता है। और इसकी क्वांटिटी है 50 ग्राम्स। उसके बाद मुझे फोर्थ प्रोडक्ट जो रिसीव होता है वो है पैराशूट का हेयर क्रीम ऑयल, जिसका की प्राइस है 50 रुपीज और जो कि है कुछ इस तरह की पैकेजिंग में। तो ये बेसिकली ये क्रीम ऑयल है और इस पर सारी डिटेल्स दी हुई है इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट है 2018 और इसकी एक्सपायरी है 2020 और इसकी नेट क्वांटिटी है 60 ml। और ये कुछ इस तरह से आता है। तो आप इसे अपने हेयर पर इस तरह से अप्लाई कर सकते हैं बहुत ही इजीली। इतनी अच्छी फ्रेग्रेंस है इसकी और बिल्कुल भी जिस तरह से ये ऑयल क्रीम ऑयल है, बट बिल्कुल भी ऑयली फील नहीं हो रहा है, बिल्कुल भी चिपचिप फील नहीं हो रहा है। तो आप देख सकते हैं एक अलग ही शाइन आ गई है हेयर पर जिस पार्ट में मैंने अप्लाई किया है। और जो फिफ्थ प्रोडक्ट इसमें मुझे रिसीव हुआ है वो है पी सेफ की तरफ से। तो इसमें आपको कुछ भी रिसीव हो सकता है। तो मुझे ये टैम्पॉन्स रिसीव हुए हैं, किसी को पैंटी लाइनर्स रिसीव हुए हैं। तो ये कुछ इस तरह से है, मैं आपको दिखा देती हूँ। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं इस वीडियो के एक्साइटिंग पार्ट की, जो कि है गिव अवे। तो ये गिव अवे है ग्लैमिगो की तरफ से, उनका जून मंथ का ये ग्लैमिगो बॉक्स। तो इसको आपको जीतने के लिए क्या करना है कि आपको इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर ग्लैमिगो को फॉलो करना है और मुझे फॉलो करना है।
और आपको मेरे कमेंट बॉक्स में 3 फैक्ट्स अबाउट ग्लैमिगो मेंशन करने हैं कि आपको ग्लैमिगो की कौन सी 3 बातें हैं जो कि आपको पसंद है। तो आपको इतना ही करना है सिर्फ, और आप ये बॉक्स जीत सकते हैं। अगर आप भी ये जून मंथ के ग्लैमिगो बॉक्स को जीतना चाहते हैं तो जो सभी रूल्स हैं आप उनको जल्दी से फॉलो कर लीजिए। तो मैं 24 आवर्स में डिक्लेयर करूंगी जो भी विनर होगा। तो मैं जो भी विनर होगा अपने जो कम्युनिटी टैब है उस पर डिक्लेयर करूंगी। तो फ्रेंड्स, आई होप कि मेरी ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, इसे शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाय।